रुत्ती प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ में पेज नंबर 215 और 215 पेज के ऊपर पहला पैराग्राफ छोड़कर दूसरा पैराग्राफ देखिए पूर्व प्रसंग यह है मिल गया मूल बात पर आ रहे हैं जहां से सब विवेचन शुरू हुआ था क्या शुद्धात्म गोचर प्रमा दो प्रकार की है मिल गया तो देखो भाई तो क्या बात चल रही थी कि मुख्य रूप से वृत्ति के दो भेद बताए थे प्रमावृत्ति और अप्रमावृत्ति ठीक है और उसमें से प्रमावृत्ति के पुनः भेद किए थे प्रत्यक्ष अनुमिति शाब्दी उपमिति अर्थापत्ति और अभाव उन छः प्रकार के प्रमावृत्ति ने जो पहली है प्रत्यक्ष उसके पुनः दो भेद किए थे क्या बाह्य प्रत्यक्ष प्रमा और अंतर प्रत्यक्ष प्रमा फिर बाह्य प्रत्यक्ष प्रमा के छह भेद बताए बराबर है ना श्रोत्रज त्वाच घ्राणज रासन चाक्षुष और शब्द कभी कभी शब्द से भी बाह्य प्रत्यक्ष प्रमा हो जाते है कि नहीं दशमस्तोमसी इत्यादि वाक्यों के द्वारा ठीक है अच्छा तो प्रत्यक्ष के दो भेद हुए बाह्य प्रत्यक्ष अंतर प्रत्यक्ष उसमें अंतर प्रत्यक्ष के पुनः दो भेद बताए थे आत्मगोचर अनात्मगोचर ठीक है उन आत्मगोचर में पुनः दो बात दो भेद शुद्धात्मगोचर विशिष्ट आत्मगोचर है वही बात आ रही भी पूर्व प्रसंग यह है शुद्धात्म गोचर प्रमा दो प्रकार की है, है कि नहीं तो शुद्धात्म गोचर और विशिष्टात्म गोचर है ना उसमें भी जो पहली शुद्धात्म गोचर है उसके भी दो भेद अगोचर एक और दूसरी ब्रह्म गोचर ठीक है ना तो जैसे शुद्ध प्रकाश हो हम ये ब्रह्म अगोचर शुद्धात्म गोचर प्रमा है गो� प्रत्यक्ष प्रमा ठीक है ना और अहम ब्रह्मास्मि ये वृत्ति जब उत्पन्न हो जाएगी तब ब्रह्मगोचर ब्रह्म गोचर शुद्धात्म, शुद्धात्म ब्रह्म। गोचर अंतर प्रत्यक्ष ब्रह्म ठीक है तो वही स्मरण दिला रहे हैं पूर्व प्रसंग यह है क्या जी शुद्धात्म गोचर प्रमा दो प्रकार की है एक ब्रह्म अगोचर है कि नहीं ब्रह्म को विषय न करने वाली किंतु तो आत्मा को विषय कर रही है कैसे शुद्धो हम प्रकाशो हम इस प्रकार से ब्रह्म दूसरी ब्रह्म गोचर ठीक है उन दो में से आगे देखिए ब्रह्म अगोचर कहीं आए क्या लिखा है, है ना शब्द चाहिए वहां पर ब्रह्म अगोचर मतलब शुद्धात्मक गोचर ही है किंतु ब्रह्म अगोचर ब्रह्म को विषय न करने वाली मैं शुद्ध बुद्ध हूं स्वयं आत्मा के लिए जाना कि तुम तो मैं ब्रह्म हूं ये नहीं जाना अतः वो ब्रह्म अगोचर हुए तो वही लिख रहे ब्रह्म अगोचर कहीं आए आगे महावाक्य जन्य अहम ब्रह्मास्मि महावाक्य तत्व सुन लिया और सुनने के बाद वृत्ति उत्पन्न हुई कौन सी अहम तो महावाक्य जन्य हम ब्रह्माष्मी स्थिति से ब्रह्म से अभिन्न आत्मा को जो विषय करे ब्रह्म से अभिन्न है कौन आत्मा और ऐसे आत्मा को विषय कर रही है वृत्ति अहम nee. ब्रह्मस्त्री तो ब्रह्म से अभिन्न आत्मा को जो विषय करे सो ब्रह्म गोचर शुद्धात्म गोचर प्रत्यक्ष प्रमा है ब्रह्म गोचर ब्रह्म को विषय करने nee. और शुद्ध प्रत्यक्ष प्रमा है तो गए इतना आइए अहम ब्रह्मास्मी अब अहम ब्रह्मास्म वृत्ति उत्पन्न हो गई जो कि ब्रह्म गोचर शुद्ध आत्म गोचर है उसके बारे में अब थोड़ा सा लिख रहे हैं मतान्तर क्या देखो भाई अहम ब्रह्मास्मि या ज्ञान को वाचस्पति मनोजन्य कह मैं ब्रह्म हूं ये जो वृत्ति उत्पन्न होती है साक्षात्कार ब्रह्म का वो मन से होता है ऐसा कौन बोलते हैं वाचस्पति मिश्र अहम ब्रह्मास्मि या ज्ञान को वाचस्पति मनोजन्य कहे है। के मत में आवरण के मतलब वाचस्पति को छोड़कर अन्य मतों में यह ज्ञान वाक्य जन्य है वाक्य शब्द रूप प्रमाण से उत्पन्न होता है तामे भी इतना भेद है उसमें भी और भेद है वाक्यजन्य मानने पर भी क्या संक्षेप शारीरिक का यह सिद्धांत है संक्षेप शारीरिक नाम का ग्रंथ है मुनि का उनका क्या अभिप्राय है वो बता रहे हैं महावाक्य ब्रह्म का प्रत्यक्ष ज्ञान ही हो गया है कभी भी परोक्ष ज्ञान महावाक्य हो गए नहीं उनका सिद्धांत महावाक्य सुना तो ब्रह्म का प्रत्यक्ष ही होगा ही होगा। महावाक्य सुना और परोक्ष हुआ ऐसा कभी नहीं महावाक्य ब्रह्म का प्रत्यक्ष ज्ञान ही हो गया कभी भी परोक्ष ज्ञान महावाक्य हो गए और अन्य ग्रंथकार क्या कहते फिर अन्य ग्रंथकारों का यह मत है क्या विचार सहित महावाक्य अप्रोक्ष ज्ञान हो गए बराबर महावाक्य से अप्रोक्ष ज्ञान होता है केवल महावाक्य सुना और अप्रोक्ष ज्ञान हुआ ऐसा नहीं फिर विचार सहित महावाक्य महावाक्य सुना उस पर विचार करना पड़ेगा क्या है तुम क्या है आदि आदि करके फिर विचार करेंगे तब होगा क्या ऐसा मत विचार सहित महावाक्य थे अपरोक्ष ज्ञान हो गए लग गया विचार रहित केवल महावाक्य थे परोक्ष ज्ञान हो गए ऐसा एक मत है ना विचार रहित विचार नहीं किया केवल महावाक्य सुना तो ज्ञान होगा कैसा परोक्ष विचार रहित केवल वाक्य थे परोक्ष ज्ञान हो गए लग गया सर्व के मत में किंतु सभी के मत में हम ब्रह्मास्मी यह ज्ञान शुद्धात्म गोचर है और ब्रह्म गोचर है इसमें विवाद नहीं है शुद्ध आत्मा को विषय करने वाला है और ब्रह्म को विषय करने वाला है सर्व के मत में हम ब्रह्मास्मी यह ज्ञान शुद्धात्म गोचर है और ब्रह्म गोचर है तय प्रत्यक्ष है और प्रकार क्या है अर्थ में किसी का विवाद नहीं आइए शुद्धात्म गोचर प्रमा के दो भेद कहे शुद्धात्म गोचर प्रमा के कितने भेद कहे दो कौन कौन ब्रह्म अगोचर और एक ब्रह्म गोचर हो गया आइए शुद्धात्मगोचर प्रमा के दो भेद कहे और विशिष्ट आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमा के अनंत भेद है क्योंकि आत्मगोचर प्रमा दो प्रकार की बताई थी कौन कौन शुद्धात्मगोचर विशिष्ट उसमें से शुद्धात्म गोचर के दो भेद बता दिया अब रह गए कौन विशिष्ट आत्मगोचर उसके अनंत भेद है उदाहरण देंगे देखो भाई। नकाशा निकाला होगा आप लोगों ने तब समझ में आएगा पीछे बताया था ना हाँ और विशिष्ट आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमा के अनंत भेद कैसे कर रहे मैं अज्ञानी हूं अहम करता मैं करता हूँ अहम सुखी मैं सुखी हूँ अहम दुखी मैं दुखी हूँ अहम मनुष्य मैं मनुष्य हूँ इसके आदि अनंत वेद है अभी शुद्ध केवल आत्मा को विषय कर रहेगा नहीं किसी न किसी विशेषण को लेकर आत्मा का बोध हो रहा है अहम अज्ञन आज्ञान विशिष्ट आत्मा का बोध है अहम करता कर्तृत्व विशिष्ट आत्मा का बोध है अहम सुखी है कि नहीं सुख विशिष्ट आत्मा का बोध हो रहा है बराबर है कि नहीं इस प्रकार से अनंत वेद है इतना लगा यद्यपि अबाधित अर्थ को विषय करे सो ज्ञान प्रमा कही है प्रमा किसको कहते हैं हा अबाधित अर्थ को विषय करने वाला जो ज्ञान उसको कहते हैं क्या प्रमा यद्यपि अबाधित अर्थ को विषय करे सो ज्ञान प्रमा कही है लग गया अहम कर्ता इत्यादि ज्ञान का अहम न करता इत्यादि ज्ञान से क्या होता है बाद हो गए करता, करता हूं फिर बाद में हुआ न करता इससे क्या हुआ फिर अहम करता का बाद हुआ और यदि करता इस ज्ञान का बाद हुआ उसको प्रमा कैसा कर दे प्रश्न अहम करता इत्यादि ज्ञान का अहम न करता इत्यादि ज्ञान से बाद हो गए ताकू प्रमा कहना संभव है क्योंकि बाद हो रहा है ना इसलिए अहम करता इस ज्ञान को प्रमा नहीं कहना मा कहना संभव है नहीं तथापि लग गया तथापि तथा यद्यपिशंका तथापि उत्तर तथापि संसार दशा में अबाधित अर्थों को विषय करे सो प्रमा कहिए संसार दशा में अबाधित अर्थों को विषय करने वाला जो ज्ञान उसको कहते क्या करता इस ज्ञान का संसार दशा में बात नहीं है तत्व ज्ञान होने के बाद बाद वही बात नहीं

आत्मा को विषय करने वाली जो अंतर प्रत्यक्ष प्रमा उसके क्या बताए अंतर प्रत्यक्ष प्रमा के भेद कहे और मई सुखाम लग गया जी मई दुखाम इत्यादि सुखादि गोचर ज्ञान भी आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमा है बराबर आत्मगोचर प्रत्यक्ष किंतु कौन सी है वो तो थोड़ा ध्यान दीजिए Osionfish. तो प्रत्यक्ष प्रमा के मुख्य दो भेद किए थे बाह्य प्रत्यक्ष प्रमा अंतर प्रत्यक्ष प्रमा उसमें भी अंतर प्रत्यक्ष प्रमा के दो भेद किए थे आत्मगोचर अनात्मगोचर बराबर है फिर आत्मगोचर के शुद्धात्मगोचर विशिष्ट आत्मगोचर उनका सबका विवेचन हुआ अब अंतर प्रत्यक्ष प्रमा के जो दो भेद थे कौन कौन आत्मगोचर अनात्मगोचर अब अनात्मगोचर की चर्चा चालू हुई लगी बात पंक्ति देखिए इस तरह से आत्मगोचर अंतर प्रत्यक्ष प्रमा के भेद कहे और मई सुखम मेरी में क्या है सुख है दुख दुखम इत्यादि सुखादि गोचर ज्ञान भी सुख दुख को विषय करने वाला ज्ञान भी कैसा है आत्मगोचर क्योंकि मई आत्मा है ना उसमें आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमा है बराबर परंतु अहम सुखी अहम दुखी देखो भाई अहम सुखी और मई सुखम इसमें बहुत अंतर है नहीं? दुखी और इसमें क्या है? बहुत अंतर है क्या अंतर है दोनों में मई सुखम मई दुखम इत्यादि सुखादि ज्ञान भी आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमा है लग गया परंतु अहम सुखी मिल गया ना अहम दुखी दुखी अहम सुखी आम सुखी आम दुखी इत्यादि प्रमाण तो अहम पद का अर्थ आत्मा विशेष है अहम पद का अर्थ आत्मा क्या है है। और सुखा सुख दुखाधिक विशेषण है लग गए इतना इसलिए मुख्य कौन हुआ विशेष आत्मा इसलिए वो शुद्धात्म गोचर गई शुद्धात्मगोचर भी कैसी? नहीं इसलिए वो आत्मगोचर है क्यों विशिष्ट आत्मागोचर कही बराबर है ना कैसी है विशिष्ट आत्मगोचर और सुख आदि विशेषण है और मई सुखम मई दुखम इत्यादि प्रमाणे सुख दुख आदि विशेष है आत्मा विशेषण है मई शब्द से कहा जाने वाला आत्मा क्या हो विशेष और सुख दुख क्योंकि सप्तम अंत विशेषण होता है सुख दुख आदि विशेष है आत्मा विशेषण है याते मई सुखम मई दुखम इत्यादि ज्ञान को आत्मगोचर प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं नहीं? क्योंकि तो तो उसमें विशेष आत्मा नहीं है कौन है सुकादिक है इसलिए वो आत्मगोचर नहीं है किंतु सुखाधिक विशेष होने थे सुखाधिक उसमें विशेष है ना और सुखाधिक आत्मा है क्या नहीं, नहीं। और सुखो को विषय कर रहे कर रही हो मुख्य हो इसलिए उसको कहेंगे कहेंगे क्या अनात्म गोचर सुखाधिक विशेष्य होने थे अनात्म गोचर अंतर प्रत्यक्ष प्रमा गया अनात्म गोचर वाचस्पति के मत में विशिष्ट आत्म ज्ञान और सुकादि ज्ञान मनोजन्य है वाचस्पति मिश्र के मत में विशिष्ट आत्म ज्ञान कैसा है मनोजन्य है मनो और सुखाधिक का ज्ञान भी मनोजन्य और मनो सिद्धांत में अंतकरण विशिष्ट आत्मा में अंतकरण भाग साक्षी वेदांत मत में पारंपरिक वेदांत मत में अंतकरण विशिष्ट आत्मा में अंतकरण भाग कैसा है साक्षी है आत्मा स्वयं प्रकाशित है अंतकर्ण विशिष्ट आत्मा में अंतकरण भाग साक्षीवास्य है और चेतन भाग स्वयं प्रकाश है तैसे सुखादि भी साक्षीवास्य है सुख तो कभी कैसे साक्षीवास कोई ज्ञान मनोजन्य नहीं या तो मन इंद्रिय नहीं क्योंकि उसके लिए असाधारण विषय नहीं है मन इंद्रिय नहीं अन्य लोगों के मत में स्थिति से स्मृति से भिन्न यथार्थ वृत्ति प्रमा कहे इसलिए क्या अर्थ निकला स्मृति से भिन्न जो यथार्थ ज्ञान, उसको कहते क्या यथार्थ वृत्ति प्रमा कहे वही इस से स्मृति से भिन्न यथार्थ वृत्ति प्रमा कहे लगया, ताके भेद कहे प्रमा के भेद कह दिया भीतल फिर अब स्मृति के भेद करने हैं तो स्मृति रूप अंतकरण की वृत्ति भी यथार्थ यथार्थ से दो प्रकार की है कौन स्मृति रूप अंतकरण की वृत्ति उसके भी कितने भेद है दो कौन कौन यथार्थ अयथार्थ यथार्थ स्मृति अयथार्थ स्मृति स्मृति का स्वतंत्र नकाशा निकाल सकते हैं ठीक है स्मृति रूप अंतकरण की वृत्ति भी यथार्थ यथार्थ से दो प्रकार की है तीन यथार्थ स्मृति दो प्रकार की उस यथार्थ स्मृति की पुनः दो भी कौन कौन आत्मस्मृति स्मृति ठीक है ना आगे चलिए तत्व थे आत्म तत्व की स्मृति यथार्थ आत्मस्मृति तत्व इत्यादि से जन्य वाक्य से उत्पन्न जो अनुभव उस अनुभव से तत्व की क्या होती है स्मृति वो कौन सी यथार्थ आत्मस्मृति व्यावहारिक प्रपंच का मिथ्यात्व हुआ क्योंकि वेदांत शास्त्र क्या करता है जगत प्रपंच कैसा है मिथ्या मिथ्यात्व का अनुभव किया ठीक व्यावहारिक प्रपंच का मिथ्यात्व हुआ ताकि संस्कार ते और वो संस्कार अंतकरण में रहे उससे मिथ्यात्व रूप ते प्रपंच की स्मृति प्रपंच की स्मृति और रही कैसे मिथ्यात्व रूप से मिथ्यात्व रूप प्रपंच की स्मृति यथार्थ अनात्म स्मृति है वो कैसी हुई यथार्थ अनात्म स्मृति ठीक है ना तो दो हुआ ना यथार्थ आत्मस्मृति यथार्थ प्रपंच की स्मृति मिथ्यत्व रूपेण हो रही है इसलिए वो यथार्थ है किंतु प्रपंच की स्मृति इसलिए वो अनात्म है तो यथार्थ अनात्म स्मृति तैसे अयथार्थ स्मृति भी दो प्रकार की है स्मृति के मुख्य दो भेद बताए थे यथार्थ यथार्थ के दो भेद बताए अब अयथार्थ के भी दो भेद मिल गया अयथार्थ स्मृति भी दो प्रकार की एक आत्मगोचर अयथार्थ स्मृति आत्मा है ना वाह तो आत्मा हैदक्षित करेगा आत्मगोचर ऐसा ना हो इसलिए कर दिया एक आत्मगोचर अयथार्थ स्मृति है और अनात्मगोचर अयथार्थ स्मृति दो कि नहीं। कैसे अब बता रहे अहंकाराधिकन ते आत्मत्व भ्रम रूप थे अहंकाराधिकन में है क्या नहीं किंतु लग गया कि अहंकार है क्या है हुआ में आत्मत्व भ्रम रूप अनुभव के आत्मत्व का अनुभव हुआ भ्रम रूप अनुभव है तो आत्मत्व भ्रम रूप अनुभव के संस्कार थे अहंकाराधिकन में आत्मत्व की स्मृति अहंकाराधिक की हुई स्मृति लेकिन अहंकार आदि कई आत्माएं ऐसा समझकर उस अहंकार आदि को कि क्या हुई स्मृति हुई तो वो स्मृति कैसी होगी आत्मगोचर है किंतु अयथार्थ है अहंकार आदि का में आत्म स्मृति आत्मगोचर अयथार्थ स्मृति है तो क्या तैसे आत्मा में कर्तृत्व अनुभव के संस्कार दे आत्मा करता है यह स्मृति भी आत्मगोचर अयथार्थ स्मृति है तो क्या उसी प्रकार आत्मा में क्या हुआ कर्तृत्व का अनुभव हुआ मैं करता हूं आत्मा में कर्तृत्व के अनुभव के अनुभव के संस्कार थे लग गया ना क्या हुआ आत्मा करता है यह स्मृति भी कैसी हुई आत्मगोचर यथार्थ स्मृति है हो हो गया ना और प्रपंच में सत्यत्व भ्रम के संस्कार थे प्रपंच सत्य नहीं है किंतु लगा क्या प्रपंच सत्य वैसा अनुभव हुआ वैसे संस्कार वैसी स्मृति प्रपंच में सत्यत्व के भ्रम के संस्कार प्रपंच सत्य है यह स्मृति कैसी है अनात्म गोचर क्योंकि प्रपंच अनात्मा है ना किंतु तो अयथार्थ है प्रपंच सत्य नहीं तो भी सत्य लग रहा है ठीक अनात्म गोचर अयथार्थ स्मृति है लग गया आगे यथार्थ अयथार्थ भेदते वृत्ति दो प्रकार की कही मुख्य रूप से आप उर्ति कितने प्रकार की बताई थी दो कौन कौन यथार्थ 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 दो प्रकार की ये आगे प्रमा कही यथार्थ अनुजन्य स्मृति यथार्थ कही और यथार्थ अनुभव से उत्पन्न हुई स्मृति यथार्थ अनुजन्य स्मृति यथार्थ कही और अयथार्थ अनुभव स्मृति लग गया अनुभव में यथार्था अबाधित अर्थकृत है जिस अनुभव का अर्थ बाधित नहीं होता है वह क्या जिस अनुभव का विषय नहीं है है उसको कहेंगे क्या यथार्थ अनुभव अनुभव में यथार्थ अबाधित अर्थकृत अबाधित अर्थ विषय का अनुभव यथार्थ कही है और अबाधित अर्थ को विषय करने वाला जो अनुभव उसको क्या कहेंगे अबाधित अर्थ विषय का अनुभव यथार्थ कहिए प्रमा के उसी को प्रमा कहते प्रमा कहिए याते अबाधित अर्थ के अधीन अनुभव में यथार्थता है लग गया अबाधित अर्थ के अधीन अर्थ यदि अबाधित है तब अनुभव में यथार्थता अर्थ बाधित है तो अनुभव में, तो में तो यथार्थता अबाधित अर्थ के अधीन अनुभव में यथार्थता है लग गया और स्मृति में यथार्थता और अयथार्थता अनुभव के अधीन है कि नहीं जैसा अनुभव रहेगा वैसी स्मृति यथार्थ अनुभव रहेगा तो स्मृति यथार्थ यथार्थार्थ अनुभव रहेगा तो स्मृति और अनुभव यथार्थ अयथार्थ कैसे जाने उसका विषय बाधित है या अबाधित है इससे जाने विषय अबाधित है तो अनुभव यथार्थ उससे होने वाली स्मृति भी यथार्थ और विषय बाधित है तो उसका अनुभव अयथार्थ उससे होने वाली स्मृति भी, भी अनुभव में यथार्थता और स्मृति में यथार्थता अयथार्थता अनुभव क्या दिन स्मृति से भिन्न जो ज्ञान ताको अनुभव कहे अनुभव मतलब क्या स्मृति से भिन्न जो ज्ञान उसको कहते हैं क्या सो भी यथार्थ यथार्थ भेद से दो प्रकार का यथार्थ अनुभव यथार्थ अनुभव तो कह अभी तक यथार्थ अनुभव का विवेचन हुआ अब अयथार्थ अनुभव का निरूपण करे या से आगे क्या करेंगे अयथार्थ अनुभव करे। का मतलब भ्रम का निरूपण करे अयथार्थ स्मृति का निरूपण तो पूर्व गया है स्मृति दो प्रकार की यथार्थ अयथार्थ उसका विवेचन पीछे हो चुका है अयथार्थ स्मृति का निरूपण तो पूर्व गया सो भी अनुभव के अयथार्थता आदि नहीं अनुभव अयथार्थ है तो स्मृति भी अयथार्थ याते थे अयथार्थ अनुभव का निरूपण किया चाहिए इसलिए अब निरूपण करना है किसका अयथार्थ अनुभव का निरूपण करना है वो चालू हो रहा है आगे पांचवे शीर्षक से यहाँ तक चार नंबर का हेडिंग चार नंबर का शीर्षक पूरा हुआ आगे है पांचवा संशय रूप भ्रम का लक्षण और भेद किंतु उसका विचार हम लोग कल करेंगे गच्छति पूर्णस्य पूर्णमाद